हेलो गाइस, मैं हूं नेरी। और आखिरकार मैंने जो फ़ोन मंगवाया था वो आखिर आ ही गया है। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं। लेट्स सी नाउ। चलो ओके गाइस, हमारे हाथ में है अभी फ़ोन Vivo Z1 Pro जो अभी अभी आया है। तो आप देख सकते हैं कि अभी सील पैक ही है। तो अभी हम करेंगे इसका अनबॉक्सिंग। चलिए तो देखते हैं क्या कुछ है इसके अंदर और क्या कुछ मिलता है। लेट्स सी नाउ। ओके, तो ये कुछ बॉक्स है, इसमें कुछ लिखा हुआ है जो हमारा एड्रेस वगैरह वगैरह। और ये कैसे खुलता है भाई? अच्छा, बीच में से तोड़ना पड़ता है जो कि हमें पता नहीं था। ओके ओके, तो ये कुछ ऊपर बिल्स वगैरह है फ्लिपकार्ट का। और ये है हमारा फ़ोन जो कि मस्त रैपर के साथ दिया गया है। ये है हमारा Vivo Z1 Pro जो इसमें सब ब्रांड की डिटेल है और क्या कुछ क्वांटिटी में है ये सब कुछ दिखा गया है। चले तो इसको भी करते हैं अनबॉक्सिंग, देखते हैं क्या है। ओके, तो यार ये भी सील है, इसलिए तो इसका भी सील तोड़ देते हैं। और ये सील टूट गया और ये रहा हमारे सामने बॉक्स। चलिए ओपन करते हैं, पहले क्या आता है। तो ये कुछ अंदर ओके, ये कुछ CPU केसेस है जो कि अच्छी क्वालिटी का है और काफ़ी अच्छा है। चलिए इसको रख देते हैं साइड में। और ये कुछ फ़ोन के बारे में डिटेल है जो कि गाइडलाइन कोई नहीं पढ़ता। और ये रहा हमारा फ़ोन। ओके, तो फ़ोन को भी साइड में रखते हुए देखते हैं और क्या है अंदर। ओके, ये कुछ IMI नंबर्स एंड ये है टूल किट्स जो सिम रिलेटेड के लिए है। और क्या है भाई? अरे वाह, ये है माइक्रो USB 2। ओके, टाइप C नहीं आया इसलिए थोड़ा बहुत मतलब टाइप C होता तो बहुत मज़ा आता। और ये है कुछ 3.5 mm जैक और अच्छे वाले हैं, मतलब एयरफोन भी काफ़ी अच्छे हैं, क्वालिटी भी अच्छी है। ओके, तो ये है चार्जर जो है 18 वोल्ट का और काफ़ी फास्ट चार्जर है। जो देखते हैं आगे के वीडियो में हम कि कितना फास्ट चार्ज करता है। ओके, सो ये सब साइड में रखते हुए हम देखते हैं फ़ोन की ओर। तो फ़ोन कैसा है हम देखते हैं। ओके, तो ये रैपेट निकालते हुए हम देखते हैं। क्या बात, फ़ोन की मतलब क्या बात है, ऑसम। देख के ही मतलब यूँ लग ही नहीं रहा कि ये फ़ोन ही है। चलिए तो अब इसको ऑन कर लेते हैं। ओके, तो हमारा Vivo Z1 Pro ऑन हो चुका है। चलिए देखते हैं क्या है कुछ इसमें नया। काफ़ी अच्छा है, फिंगरप्रिंट्स, ट्रिपल कैमरा स्लॉट, ऊपर कुछ भी नहीं है, सिंपल सा है, खाली है। जो गूगल की नई जो की दी रखी है असिस्टेंट की वो है। और इस साइड में है वॉल्यूम रॉकर और पावर लॉक अनलॉक की बटन। ओके, सो हमारा फ़ोन हो चुका है स्टार्ट। तो सेटअप कर लेते हैं। ओके, तो ये रही इंग्लिश। ओके, इंडिया। तो चलिए देखते हैं हमारा फ़ोन कैसा है। तो हमारे सामने हो गया है ये फ़ोन ऑन। तो वाओ, क्या मस्त लग रहा है यार, एकदम से ऊपर से। मतलब वाटरप्रूफ की जगह आज कल यही इसका मतलब ट्रेडिंग चल रहा है कि मतलब पूरी यहाँ पे मतलब नोच बोच सब हो गया, पंच टाइप हो गया है, एक होल टाइप सा। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है, देखते हैं कैसा है। रिव्यू देने के बाद आपको पता ही चल जाएगा। मैं यूज़ करूँगा और आपको रिव्यू भी दूंगा कि किस तरह से मतलब फ़ोन चलता है और कैसा है फ़ोन। चलिए मिलते हैं, धन्यवाद।